दोस्तों, मैं वीना गुप्ता हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत बढ़िया शेक आपसे शेयर करनी हूँ जिसे गोंद कतीरा शेक कहते हैं। यह खाने में भी और वैसे भी फ़ायदेमंद होता है। यह बहुत टेस्टी होता है। इसके फ़ायदे यदि आप गोंद कतीरा के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं। यह पेड़ की छाल से जिस तरह हम गोंद के लड्डू बनाते हैं वो अलग गोंद होती है, इसे गोंद कतीरा कहते हैं। देखने में एक ही तरह का होता है। यदि आप इसे आधा चम्मच इसे 2 घंटे पहले पानी में डालकर भिगो दें, इतना आपको पानी आधी एक गिलासी में आधा चम्मच डालेंगे तो इतना हो जाएगा। 1 गिलास मैंने दूध लिया है और थोड़ा हम इसमें रूह अफ़ज़ा डालेंगे। इसके फ़ायदे इसके बारे में यदि आपको जानकारी नहीं है तो मैं आपको बता दूं। यह पेड़ की छाल से ही बनता है। इसके फ़ायदे बहुत होते हैं। यह हृदय रोग से भी हमें छुटकारा दिलाता है। इससे टॉन्सिल की समस्या भी दूर होती है। शरीर को भी तंदुरुस्त बनाता है। सांस आदि रोगों से भी दूर होते हैं। खांसी कफ आदि भी इससे नष्ट होते हैं और यह जहर उतारने में भी प्रयोग किया जाता है। पेशाब, मासिक धर्म, हाथ पैरों की और सिर की जलन को भी दूर करता है। खुश्की को भी कम करता है। इसे अब मैं आपको बताती हूँ। अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी आइस को तोड़ लेते हैं। इस तरह की थैली लेंगे, इसमें आइस हम डाल लेंगे। आप इसके क्यूब्स डाल लें और कोई भी आप इसे बेलने से भी बारीक कर सकते हैं। इसे आइस को बारीक कर लें धीरे धीरे। आप इसकी बेलन की सहायता से भी इसे तोड़ सकते हैं। आइस को हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। यदि आप ज़्यादा ठंडा पीते हैं तो इसमें आइस डाल लें, नहीं तो आपका ठंडा दूध है तो ज़रूरत नहीं है। 1 चम्मच में आइस डालूँगी, आपकी इच्छा है आप डालना चाहें डाल लें। इसमें अब मैं आधा मतलब आप जितना गोंद कतीरा खाना चाहें उतना डाल लें, कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बहुत फ़ायदे हैं। मैं इसमें 4 चम्मच के करीब डाल रही हूँ और मैं 2 चम्मच के करीब इसमें रूह अफ़ज़ा डालूँगी। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। हम इसमें चीनी नहीं डालेंगे। अब हम इसमें दूध डालेंगे थोड़ा सा, फिर इसे चम्मच से थोड़ा मिक्स कर लेंगे। इसे पीकर कहेंगे कि पहले पता होता काश। बहुत डिलीशियस हमारा शेक बन गया है। इसे आप धीरे धीरे चम्मच से मिला लें। शेक हमारा तैयार है। यह है फ़ायदेमंद भी और पीने में भी बहुत टेस्टी होता है। इसे ज़रूर ट्राई करें। गोंद कतीरा शेक हमारा बनकर तैयार है। यह पीने में बहुत टेस्टी है, बहुत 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 टेस्टी है। यदि आप इस तरह बनाएंगे, इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसे ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद।